चमचमाता जगमगाता हीरा है। दक्षिण अमेरिकी पक्षियों में सबसे लंबा और सबसे बड़ा जाबिलू यहीं पर सबसे ज्यादा पाया जाता है। पैंटेनल के ज्यादातर निवासियों की तरह इसका मुख्य भोजन भी मछली ही है। जाबिलू लुप्त होने के कगार पर है। ये सतर्कता के साथ तालाबों और जल स्रोतों के किनारों पर भोजन की तलाश करता है।